वंदना को देखा होगा, वहाँ पे थी ना। तो बेसिकली Myromanok started with this house. The idea started with this house. And हिंदी। तो ये वाला घर में हम लोग सोचे कि इस गांव में इको टूरिज्म या सस्टेनेबल टूरिज्म को सेंटर में रख के हम लोग कुछ काम कर सकते हैं कम्युनिटी के साथ। इट्स अ वेरी स्मॉल विलेज, सिर्फ 60 हाउस होल्ड है और टोटल पॉपुलेशन नॉट मोर देन 200। तो और ये पूरा जो है इट्स एलिफेंट कॉरिडोर, गुट्टे हाथी को कॉरिडोर है। तो हम लोग जो जंगल के अंदर जाएंगे दैट इज ऑल्सो एलिफेंट कॉरिडोर। लेकर जाएंगे ट्रैकिंग में। ये जंगल का अंदर का जो ट्रैकिंग है वी कॉल इट द साइलेंट ट्रैक, बिकॉज हाथी निकलते तो नहीं है बट स्टिल बिकॉज एलिफेंट कॉरिडोर है हम बहुत साइलेंटली जाते हैं। तो वीडियो में आया अब ये बात हाँ यूट्यूब में डाल আচ্ছা কোনটো ভাষা হয় নি অঁ নেপালীতে কথা পাতিব লাগিব তেতিয়া পুৰা জানে নি নেপালীতে কথা পাতিব লাগিব তেতিয়াহ'লে
सपनों में काली कैसे आई? आप बंद करो, तुम्हें भी दिख जाएगी।